भरा नईरे दौड़ी पलटि सेतु विपदपूर्ण भाव नईरे यातायात करुछंती ग्रामवासी। तेबे वर्षर अधा दिन ग्रामवासी जलबंदी जीवन बिताउथिबा बेले छात्र छात्री भरा नईरे जीवन को बाजी लगाई दौड़ी साहाय्य यातायात करुछंती। सरकार को माळमाळ योजना लोकंक पाखरे पहुंची पारुनी। बंचिबा पई वर्ष तमाम संघर्ष करुछंती केन्दुझर जिला बांसपाड़ ब्लॉक कादकला पंचायतर हलडीही ग्रामवासी। तल कादकला पंचायत ठारू 3 किलोमीटर दूर में अवस्थित हलडीही साही ग्राम मुंडा और धीवर संप्रदायर मोट 35 परिवार बसवास करुछंती। गाँव में पीवा पानीर समस्या सहित नलकूप नथिबारु टोपाई पानी पई हंतसंत हेउछंती ग्रामवासी। एपरिकी गाँव को रास्ता नथिबारु आम्बुलांस मध्य गाँव को आसी पारु नाही। फलरे जीवन बंचाइबा पई एवं सुस्थ हेबा पई लोके गुणी गारीर सहारा नेउछंती। छात्र छात्री माने पाठ पढ़िबा पई प्रायतः 3 किलोमीटर दूर रे थिबा कादकला उच्च विद्यालय को बहु असुविधार सहित पहुंचुछंती। तेबे प्रशासन निकट रे ग्रामवासी बारंबार गुहारी करुथिले हे ए दिगरे स्थायी समाधान पई कोनोसी पदक्षेप निया जाउ नाही। तेणु ग्रामवासी मध्य तीव्र असंतोष प्रकाश पाउछि। ब्यूरो रिपोर्ट खबर ओडिशा।